अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं डॉक्टर सैयद मजहरुल्लाह हुसैनी, शिफा क्लिनिक एलबी नगर वरंगल। उम्मीद करता हूं आप सब खैरियत से होंगे। बारिश की वजह से सर्दी, खांसी, बुखार का सिलसिला शुरू हो जाता है तो कई लोग परेशान हो जाते हैं, कहीं ये वायरस तो नहीं है। तो दोस्तों, कई लोगों के कॉल्स आने पर मैं इस वीडियो को बना रहा हूँ। घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। जैसा कि मौसम चेंज होता है, बारिश का सीज़न आता है और विंटर का सीज़न जब भी स्टार्ट होता है तो सर्दी, खांसी, बुखार का सिलसिला शुरू हो जाता है और हर घर में सर्दी खांसी के पेशेंट्स रहते हैं। तो सर्दी खांसी ये वायरस बोलकर परेशान नहीं होना है, क्योंकि हर एक को सर्दी खांसी बराबर होती है। क्योंकि अगर किसी का क़ुव्वत मदाफ़त यानी इम्यूनिटी सिस्टम वीक होता है तो ज़रा सी भी बारिश होने से, ज़रा सी कुछ सर्दी रहने से सर्दी, ज़ुकाम और खांसी की शिकायत हो जाती है और बुखार भी रहता है। इससे परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। इसका इलाज करवाना ज़रूरी है। बुखार की दवा, सर्दी खांसी की दवा लेते हुए हम एक टॉनिक तैयार करे हैं जो शिफा हर्बल टॉनिक के नाम से तैयार किया गया है। इसमें 17 जड़ी बूटियों से तैयार करके एक मिक्सचर को सर्दी, खांसी, बुखार, इम्यूनिटी बूस्टर के तौर पर हम कई लोगों को अब तक दे चुके हैं। इसका रिज़ल्ट बहुत अच्छा आ रहा है अल्हम्दुलिल्लाह। कई लोगों को फ़ायदा भी हुआ है। लिहाजा आप लोगों से गुजारिश करता हूँ कि पैनिक मत होइए। जिसको भी सर्दी, खांसी, बुखार हो, टैबलेट्स लेते रहिए। टैबलेट्स के साथ में हमारी ये शिफा हर्बल टॉनिक इस्तेमाल करें। सिर्फ 5 दिन इस्तेमाल करना है। इसकी कीमत भी बहुत ही कम रखी गई है। 100 रुपये में, 100 रुपीज़ में सिर्फ 100 ml टॉनिक हम रखे हैं। इसका कोई भी फ़ायदा हम नहीं ले रहे हैं। ये कई लोगों को हेल्प के लिए हम कर रहे हैं। लिहाजा आप लोगों से गुजारिश करता हूँ कि पैनिक मत होइए। जिसको भी ये टॉनिक की ज़रूरत हो, शिफा क्लिनिक एलबी नगर और हनुमकुंडा, रायपुरा पर भी दवाखाने पर आकर इस टॉनिक को हासिल कर सकते हैं। इस वीडियो को अपने दोस्तों को, रिश्तेदारों को ज़रूर फॉरवर्ड करें ताकि उनको ये टॉनिक इस्तेमाल करके फ़ायदा मिल सके। शुक्रिया।